السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. بچو بچیو، میں یہاں آ کے نا کچھ جذباتی سا ہو کے جنید کی یادوں میں گم ہو گیا. یہ کیا بول رہے تھے، کیا کہہ رہے تھے، مجھے کچھ پتہ نہیں، اور یہ کیفیت میری کہیں نہیں بنی. بڑے بڑے سارے اداروں میں ایسے بچوں سے بات کرنے کا اللہ نے موقع دیا، لیکن میرے ایک بہت بہترین بھائی دوست جو پیک تھا ایک غلط راہ میں، پھر وہ پیک پہ آیا صحیح راہ میں اور ایسا خوبصورت نام کمایا. اور میں نے زندگی میں بڑوں بڑے لوگوں کے جنازے پڑھے بھی پڑھائے بھی، میں نے جنید جیسا جنازہ زندگی میں نہیں دیکھا. اگر وہ ادا گلوکار مر جاتا تو 100-200 کے علاوہ کوئی اسے کندھا نہ دیتا. جب وہ اللہ کے نبی کا ثنا خاں بن کے مرا تو پورا پاکستان اس کو کندھا دینے کے لیے آیا ہوا تھا، گونگے آئے ہوئے تھے گونگے. میرے ساتھ جہاز میں ایک آدمی بیٹھا تھا، کہنے لگے کہ میں گجرات کا ہوں، غریب آدمی ہوں، لوگوں سے مانگ کے جہاز کا کرایہ اکٹھا کیا ہے کہ جنید کا جنازہ پڑھوں. میرے عزیزو، وقت مختصر ہے، اچھا انجینئر ہونا یہ الگ لائن ہے، اچھا ڈاکٹر ہونا، سیاستدان ہونا، اچھا انسان ہونا یہ ایک الگ لائن ہے، اچھا مرد، اچھی عورت. یہ علم انسانوں کے پاس نہیں ہے، یہ علم اللہ آسمان سے اپنے نبیوں پر اتارتا ہے، وہ اگر ڈیلیور کرتے ہیں. حکمران اچھا کیسے بنے اور ڈاکٹر اچھا کیسے بنے اور انجینئر اچھا کیسے بنے، یہ علم انسانوں کے پاس موجود ہے. لیکن میری اور آپ کی زندگی میں، اور آپ ہماری سب سے قیمتی دولت ہو، ایٹم بم نہیں، ٹیکنالوجی نہیں، معیشت نہیں، کسی قوم کی سب سے قیمتی دولت اس کی نوجوان نسل ہوتی ہے. اور اللہ کا فضل ہے، ہم اتنے خوش قسمت ہیں کہ ہمارے پاس 60% نوجوان نسل ہے، جو ایک بہت بڑا سرمایہ ہے. بہت شور مچایا فیملی پلاننگ والوں نے، کم بچے خوشحال کرانا، لیکن صبح دیکھ لیا کرو رکشوں پہ بچے کیسے جا رہے ہوتے، ماشاءاللہ ڈگی میں بھی پھنسے ہوتے ہیں گاڑیوں میں اور لٹکے ہوتے ہیں. اتنا مجھے ڈر لگتا ہے معصوم بچے. بس پھر وہی جو بسوں کے پیچھے لکھا ہوتا ہے نا، ڈرائیور کی خوبی نہ انجن کا کمال، خدا کے سہارے چلا جا رہا ہے چنگ جی. ماؤں کا حوصلہ ہے جو چنگ جی پہ بچوں کو بھیجتی ہیں، رات میں علی بات. اللہ نے ہمیں بہت بڑا خزانہ دیا ہے، نوجوان نسل، بہت بڑا خزانہ. میں سیرت سے بول رہا ہوں، آج کی دنیا سے متاثر ہو کے نہیں بول رہا ہوں. میرے نبی نے جو فرمایا اس کو سامنے رکھ کے بول رہا ہوں. جب کسی قوم کی نسل بگڑتی ہے، نوجوان، وہ ملک ڈوب جاتے ہیں، چاہے ٹیکنالوجی ہو اور چاہے وہ غریب ہوں، چاہے وہ مسلمان ہوں اور چاہے وہ غیر مسلم ہوں. اور جب کسی قوم کی نوجوان نسل آوارہ ہو جاتی ہے اور فحاشی کے راستے پہ چل پڑتی ہے اور نافرمان ہو جاتی ہے، اور خاص طور پر جھوٹ اور دھوکہ اور ظلم جب ان کی زندگی میں داخل ہو جاتا ہے، اور بدکاری، فحاشی، مرد عورت کا غیر اخلاقی تعلق جب قائم ہوتا ہے، تو اس قوم کو اللہ کی پکڑ سے کوئی بچا نہیں سکتا.
मेरे अजीज़ो बच्चों बच्चियों, ये कायनात ना मेरी है ना आपकी है, हम आए हैं और चले जाएंगे। अच्छा इंसान बनने की पहली बुनियाद ला इलाहा इल्लल्लाह है, कि मैं और आप ये जानें कि इस कायनात का एक अल्लाह रब है। इन्ना रब्बकुमुल्लाह, तुम्हारा रब अल्लाह है। कौन है ये यूटी नहीं बताएगी, वो तो मशीनें बताएगी। कुरान कहेगा अल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्द फी सित्तति अय्याम, तुम सबका रब अल्लाह है, तुम्हें बनाने वाला, तुम्हें पालने वाला, तुम्हारा लॉर्ड। रब का मतलब सिर्फ पालने वाला नहीं होता, रब का बड़ा मतलब है हाकिम, ताकतवर, हुक्मरान। लेकिन ऐसा हुक्मरान जिसमें मोहब्बत है, जो पालता है। माओं को अरबी में रब्बतुन कहते हैं, पालने वाली, कि उसमें मोहब्बत होती है। तो अल्लाह हुक्मरान है लेकिन मोहब्बत वाला, अल्लाह ताकतवर है लेकिन मोहब्बत वाला, अल्लाह ताकतवर है लेकिन पालने वाला, अल्लाह ताकतवर है लेकिन खिलाने वाला, सुलाने वाला, देने वाला। मौत भी एक नेमत है अगर अल्लाह राज़ी हो चुका है तो। रब जुल जलाल की कसम और रब मुस्तफ़ा की कसम, अगर अल्लाह राज़ी है तो मौत से खूबसूरत ना कोई तोहफा है, ना कोई पैगाम है और ना कोई आज़ादी है। ज़िंदगी एक कैद है, और मौत अगर अल्लाह राज़ी है तो आज़ादी है, और अगर अल्लाह नाराज़ है तो मौत से खौफनाक चीज़ कोई नहीं, मौत से खौफनाक अंजाम कोई नहीं। इस कायनात का एक अल्लाह, ये अच्छे इंसान होने की पहली बुनियाद। कौन है? खलक़स समावाति वल अर्द फी सित्तति अय्याम, छः दिन में ज़मीन आसमान बनाने वाला। कौन है? थुम्मा स्तवा इलल अर्श, अर्श पे जलवा फरोज होने वाला, इस्तवा करने वाला। कौन है? युक्शिल लैलन नहार, दिन रात का निज़ाम चलाने वाला। कौन है? यतलुबहु हसीफा, रात को आगे चलाता है, दिन को पीछे चलाता है। कौन है? अश्शम्स वल कमर वन नुजूम मुसख्खरातुन बिअम्रे, सूरज उसके ताबे है, चांद उसके ताबे है, कायनात उसके ताबे हैं, सितारे सैारे उसके ताबे हैं। और अला लहुल खल्क वल अम्र, सुन लो सारे बच्चे बच्चियां, बड़े छोटे, मर्द औरत, के खालिक भी अल्लाह है, मालिक भी अल्लाह है, हाकिम भी अल्लाह है। इनिल हुक्म इल्ला लिल्ला, यहाँ सिर्फ अल्लाह की चलती है और किसी के नहीं चलती। कुल इन्नल अम्र कुल्लहु लिल्ला, यहाँ सिर्फ अल्लाह की शहनशाही है। लिल्लाहिल मशरिक वल मगरिब फ़ऐनमा तुवल्लू फ़थम्मा वजहुल्लाह, मशरिक देखो, मगरिब देखो, शिमाल देखो, जुनूब देखो, ऊपर देखो, नीचे देखो, समंदर देखो, दरिया देखो, पहाड़ देखो, जंगल देखो, सहरा देखो, सब्ज सब्जे देखो, शहर देखो, गांव देखो, जिंदा देखो, बेजान देखो, सब पर अल्लाह की बादशाही। देखो मैंने इधर देखा, मुझे ये नज़र नहीं आ रहा, मैंने इधर देखा, मुझे ये नज़र नहीं आ रहा, मैंने उन बच्चों बच्चियों को देखा, मुझे ये नज़र नहीं आ रहा। और मेरा आपका अल्लाह कहता है आ हा हा, जब देखने वाला ऐसा हो तो उससे शर्माया ना जाए, तो उससे बड़ी हमकत क्या होगी। यरा दबीबन नमलत सौदा फि सखरत सम्मा फि लैलत ज़ल्मा, कि तुम्हारा रब वो है जो रात अंधेरी हो, पहाड़ काला हो, दो अंधेरे पत्थर काला हो, तीन अंधेरे चींटी काली हो, चार अंधेरे उसकी कमजोर हकीर टांगें भी काली हों, पांच अंधेरे और ऊपर कोई खसो खाशाक भी पड़ा हो, छह अंधेरे, तो तेरे मेरे बच्चे बच्चियों बहनों भाइयों, तेरे मेरे मेरे आपके रब का ये दावा नहीं है कि चींटी देख रहा हूं, उसका दावा है उस हकीर चींटी के हकीर टांगों से, रात के अंधेरे, पहाड़ के अंधेरे, पत्थर के अंधेरे, चींटी के अंधेरे, उसकी टांगों के अंधेरे, खसो खाशाक के अंधेरों में उस चींटी की टांगों से जो लकीर पड़ रही है, वो अर्शों से वो लकीर भी देख रहा है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। तुमने दरवाजा बंद करके समझा कोई भी नहीं देख रहा, अरे अल्लाह देख रहा है, अल्लाह देख रहा है।
यह पहली बुनियाद है ला इलाहा इल्लल्लाह। ला के साथ सारी कायनात को जेर जबर करके एक अल्लाह सबकी नफी। देखो एक मिसाल देता हूं ला इलाह की, ये कापी है, इसको आप जीरो से भरते जाओ, जीरो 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 जीरो, पूरे कंप्यूटर को जीरो से भर दो, कापी तो छोटी थी। कुछ बनता है इससे, कुछ बना है? और बोलो तो से आज रोटी नहीं खाते, कुछ बना नहीं। पहले जीरो के साथ एक लगा दो, अब क्या बना? अब तो बहुत कुछ बन गया। जितने जीरो बढ़ते जाएंगे ताकत बढ़ती जाएगी। ताकत कौन बढ़ा रहा है? एक। वो एक हर जीरो की ताकत बढ़ा है। एक को यूं निकाल दो तो ये सब धड़ाम से नीचे गिरेगा। अल्लाह की कसम, जमीन से आसमान, मशरक से मगरब, शिमाल से जनूब, लोहा, तांबा, पीतल, चांदी, सोना, टेक्नोलॉजी, एटम, रॉकेट, बम, जहाज, मीठे कड़वे, पानी, इंसान, जिन्नात, चौपाए, दो पाए, रेंगने वाले, दौड़ने वाले, उड़ने वाले, तैरने वाले, डसने वाले, फाड़ने वाले, चिंघाड़ने वाले, गुर्राने वाले, चिल्लाने वाले, ये सब जीरो हैं। इसके पीछे एक अल्लाह है। अल्लाह है तो उकाब की उड़ान है, अल्लाह है तो इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी है, अल्लाह है तो ये शक्लें हैं औरतें मर्दों की, अल्लाह है तो सूरज की चमक है, अल्लाह है तो चांद की चांदनी है, अल्लाह है तो तारों की झिलमिलाहट है, अल्लाह है तो रात का अंधेरा है, अल्लाह है तो दिन का उजाला है, अल्लाह है तो दरियाओं की रवानी है, अल्लाह है तो आसमान की बारिश है, अल्लाह है तो सांप के मुंह में जहर है, अल्लाह है तो पहाड़ों पे बर्फ है। इसको मैं कितना फैलाऊं, कितना फैलाऊं? अगर अल्लाह अपना अमर वापस ले ले, सब जीरो है। जो ला कहा वो ला हुआ, वो ला भी उसमें ला हुआ, जुज ला हुआ, कुल ला हुआ, फिर क्या हुआ? अल्लाह हुआ। मेरे बच्चों, अच्छा इंसान बनने की पहली बात ला इलाहा इल्लल्लाह। अच्छा इंसान बनने की दूसरी बुनियाद मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, कि मैं किसी के ताबे हूं, मैं मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुलाम हूं, मैं उनके पीछे उनका फॉलोअर हूं, मैं उनके पीछे चलने वाला हूं। एक हस्ती है जिसके पीछे अंधे होके चलो और उनके हर कदम पे कदम रखो, दाएं बाएं ना हटो, कि अल्लाह ने अपने नाम के साथ अपने हबीब के नाम को जोड़ा है। वन नजम इदा हुआ। सुनो, आप अपनी चीज की तारीफ करो तो झूठी भी हो सकती, और ये जो मार्केटिंग वाले हैं सब झूठ बोलते हैं, जनाब हमारा सौदा, ये सारे झूठ के पैसे लेते हैं। 100 रुपए के एक नफे की बजाय हजारों बताते हैं। मेरे रब से सच्चा कोई है? सुनो अपने नबी की तारीफ अपने रब की जबानी। والنجم اذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مره فاستوى وهو بالافق الاعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى فاوحى الى عبده ما اوحى ما زاغ ما زاغ اوحى الى عبده ما اوحى ولق ما زاغ البصر وما طغى नून वल कलम वमा यस्तरून मा अंत बिनिअमति रब्बिक बिमजनून वइन्नक लअजरन गैर ममनून वइन्नक लअला खुलुकिन अज़ीम। अल्लाह की तारीफ, अल्लाह मेरे महबूब की तारीफ मेरे रब के कुरान से, मेरे रब की जबान से। वद्दुहा वल लैल इज़ा सजा मा वद्दअका रब्बुक वमा क़ला وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى। मेरे रब की तारीफ मेरे अपने हबीब के लिए, मेरे महबूब की तारीफ मेरे रब की, मेरे रब के कुरान से। تبارك الذي نزل عليك الفرقان ليكون للعالمين نذيرا। मेरे रब तारीफ फरमा रहे अपने हबीब की। अलम नशरह لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك
मेरे रब की तारीफ मेरे हबीब के लिए, इन्ना आतैना कल कौसर फसल्ल रब्बिका वन्हर इन शानियका हुवल अबतर, मेरे रब की तारीफ अपने हबीब के लिए। और एक का तर्जमा करूंगा जो अभी पढ़ूंगा, वरना तो कुरान कुरान भरा पड़ा है। फला वरब्बिका ला युमिनून हत्ता युहक्कमूका फीमा शजर बैनहुम ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما। मेरे महबूब, कुरान ने ना कसमें उठाई हैं, ये पहली कसम है, और इन वल असर ये आखिरी कसम है। ये कुरान की सबसे खूबसूरत कसम है। मेरा रब कह रहा है, मेरे महबूब मुझे आपके रब की कसम, क्या प्यार है, मुझे आपके रब की कसम। मैं लहजे को मीठा बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन अल्लाह की कसम जो मिठास अल्लाह ने यहाँ भरी है, सारा समंदर शहद बन जाए और सारी दुनिया के चश्मे दरिया शहद बन जाएं, तो भी इस मिठास का एक ज़र्रा नहीं बन रहे जो सिर्फ इस एक जुमले में है, फला व रब्बिक, ए मेरे महबूब मुझे आपके रब की कसम। इन यूएटी वालों को बता दो, पूरी कायनात को बता दो, जो आपका गुलाम नहीं बनेगा मर्दूद है, चाहे सैयद हो, कुरैशी हो, पठान हो, शाह हो, गदा हो, अरब हो, अजम हो, अबू लहब चाचा। और मेरा रब कहता है तब्बत यदा अबी लहब व तब, बिलाल गुलाम, बाप रुबा गुलाम, हबशे का काला हबशी, ना जात ना पात ना रंग ना हसब ना नसब। और मेरा नबी फरमाता है जब मैं जन्नत में जाऊंगा तो मेरी सवारी के लगाम बिलाल पकड़ के मेरे साथ साथ जन्नत में जाएगा। आपको थोड़ा सा नक्शा सुना दूं, जब जन्नत के दरवाजे पर जन्नती इकट्ठे हो जाएंगे तो दरवाजा बंद होगा, तो वो आएंगे नबियों के पास के दरवाज़ा खुलवाएं, सारे नबी कहेंगे हमारे बस का नहीं, आखिर में ईसा अलैहिस्सलाम कहेंगे आज एक हस्ती दरवाज़ा खुलवा सकती हैं, वो है मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सारे जन्नती आपके पास आएंगे, या रसूल अल्लाह दरवाज़ा खुलवाएं, आप अल्लाह से बात करेंगे, अल्लाह ताला फरमाएंगे तेरी तो फैल खुलेगा, तू जाके फीता काट। तो आप कहेंगे मैं तैयार हूं, एक सवारी आएगी वो लैंड करेगी हेलीकॉप्टर की तरह, आप उस पर तशरीफ फरमा होंगे, उसकी जो ऐसे लगाम है और नकेल है वो ऐसे नीचे गिर जाएगी। नीचे गिरने का मतलब है कि इस सवारी को मेरे नबी खुद राइड नहीं करेंगे, खुद नहीं चलाएंगे, कोई चलाने वाला आएगा, और ये इतना बड़ा प्रोटोकॉल है कि नबी की सवारी को कौन चलाएगा। सुभान अल्लाह, हमारा एक जमींदार था तो जुल्फकार अली भुट्टो अल्लाह उनकी बख्शिश फरमाए, वो उनसे मिलकर आया, जब वो वापस आया तो लोगों ने आ गए देरे, चौधरी साहब किवें रही गल, उसने मुंह इंज फेर ले, फिर उन्हें आख्या चौधरी उन्हें क्यों हो गया, चौधरी साहब गल किवें रही, उस मुंह इंज फेर ले, दो त्रै बारी तो बाद आखण के तुम्हें तो होया की है, कहता इसे मुंह नाल बुटो नाल गल की थी, हूँ थोड़े नाल करो। क्या था प्रोटोकॉल कि मैं वजीर आजम। ओ मेरे भाई बहनों सोचो, मोहम्मद मुस्तफा काबा कौसैन अल अदना, मोहम्मद और अहमद और माही और हाशिर और आकिब और फाते और खातिम अबुल कासिम और ताहा और यासीन, ये मेरे नबी के नाम हैं, मुजम्मिल मुद्दसर शाहिद मुबशर नज़ीर दाई इलल्लाह सिराज मुनीर, मेरे नबी की पीढ़ी आदम तक महफूज है, मुहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम बिन अब्द मुनाफ बिन कुसई बिन किलाब बिन मुर्रा बिन काब बिन लुवई बिन गालिब बिन फहर बिन मालिक बिन नदर बिन किनाना बिन खुजैमा बिन मुद्रिका बिन इलियास बिन मुदर बिन नजार बिन मुअद बिन अदनान बिन अवद बिन हमैसा बिन सलामान बिन औस बिन बौस बिन कंवाल बिन उबई बिन अवाम बिन नाशिद बिन हिजा बिन बलदास बिन यदलाफ बिन ताबिख बिन जाहिम
بن ناحش بن ماخي بن عيفي بن عبقر بن عبيد بن الدواب بن حمدان بن سنبر بن يثربي بن يحسن بن يلهن بن إرعوة بن عذي بن زيشان بن عيسر بن أقنار بن إيهام بن مقصر بن ناحث بن زارع بن سمي بن مزي بن عوض بن عرام بن خيدار بن إسماعيل بن إبراهيم بن آذر بن سروج بن رعود بن فائج بن عابر بن أرفقشار بن سام بن نوح بن لامك بن متوشالي بن إدريس بن يرد بن ملهلئيل بن قينان بن آنوش بن شيس وبن آدم عليه السلام. उनका प्रोटोकॉल मेरा अल्लाह देता है, और जिस जो इनका ड्राइवर बनेगा उसका क्या प्रोटोकॉल होगा. लिहाजा सारे वो तुम्हारा कैमरा तो नहीं खराब होगा, सारे यूं खड़े हो जाएंगे, कौन है कौन है, कोई यूं देखेगा कोई यूं देखेगा कोई यूं देखेगा. तो मेरे रब की तरफ से ऐलान होगा, बिलाल हबशी को बुलाया जाए और ये लगाम उसको पकड़ाई जाए. ये गुलाम है मुस्तफ़ा बनने. तुम इंजीनियर छोटे बनो या बड़े बनो, इस पे तुम्हारी कामयाबी का दारोमदार नहीं है. तुम पास हो या फेल हो, इस पे तुम्हारी इज्जत कामयाबी का दारोमदार नहीं है. कामयाबी अंदर है, नाकामी अंदर है. अच्छे इंसान हो तो कामयाब हो, चाहे रेड़ी पे बैठो और चाहे मर्सिडीज पे बैठो. और अगर बुरे इंसान हो तो मेरे रब की इज्जत की कसम, अल्लाह की नज़र में वो गंदगी के कीड़े के बराबर भी नहीं है. अल्लाह की बारगाह में वो बड़ा है जो अपनी सिफात में बड़ा है, जो जो गुलाम मुस्तफ़ा है. मेरा रब कह रहा है फला व रब لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. मेरे महबूब आप इन यूएटी वालों को बता दे, मैं बता रहा हूं उनकी तरफ से, कि उस वक्त तक कोई मर्द औरत कामयाब नहीं हो सकता जब तक गुलाम मुस्तफ़ा बन के न दिखाए, जब तक अपनी ज़िंदगी में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदाओं को, तरीक़ों को और आपके अखलाक को, किरदार को जब तक वो अपनाएगा नहीं, अल्लाह की नज़रों को नहीं भाएगा. लोगों ने तो फिरौन को खुदा बनाया, लोगों ने तो शद्दाद को सजदे किए, लोगों ने कैसर और किसरा को सजदे किए, लेकिन अल्लाह की बारगाह में वो इंसान ही नहीं थे. अगर मैं और आप इस हाल में मरना चाहते हैं कि दुनिया पुरसकून गुजरे, इज्जत आफियत से गुजरे और अल्लाह भी राजी हो जाए, तो मेरे अजीजों, मेरे बच्चों, मेरी बच्चियों, मेरी बहनों, मेरे भाइयों, वो सारी मेहनत अंदर है. अच्छे इंसान का मेयार क्या है? गुलाम मुस्तफ़ा, गुलाम मोहम्मद, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी, आपका तरीका, आपकी इताअत, आपकी सीरत में ढलना, ये कामयाबी है. पढ़ाई तो मौत तक है, आगे क्या करोगे? सारे इंजीनियर हैं जो बाहर फिर रहे हैं. तो मालदार बनना बड़ाई नहीं है, मालदार बनना बड़ाई नहीं है, नेक अच्छा इंसान बनना बड़ाई है. और मेरे देश में तुम्हें कसम अल्लाह की उठा के कहता हूँ, मेरे देश का जवाल ना नून लीग की वजह से है, न काफ लीग की वजह से है, न पीपल पार्टी की वजह से है, न पीटीआई की वजह से है. मेरे देश का जवाल बद अखलाकी की वजह से है, बद अखलाकी की वजह से है, बद अखलाकी की वजह से है. कि आज बाजारों में जाओ, शहरों में जाओ, देहातों में जाओ, इंसान नहीं मिलते, मर्द औरत मिलते हैं, इंसान नहीं मिलते, और इंसानों पर फैसले होते हैं. मेरे रब का एक कानून है, जिस कौम में इंसाफ होगा, सच्चाई होगी, दयानतदारी होगी, वो अल्लाह को गालियां भी देते होंगे तो अल्लाह उनको इज्जत देगा दुनिया में. जिस कौम में सच्चाई होगी, दयानतदारी होगी और अदल होगा, उस कौम को अल्लाह ऊंचा करेगा, चाहे मुसलमान हैं और चाहे काफिर हैं. जिस कौम में जुल्म होगा, झूठ होगा, धोखा होगा, उस कौम को अल्लाह जलील करेगा, चाहे मुसलमान है चाहे गैर मुस्लिम है. 56 मुल्क हैं इस्लामी, जिल्लत की
पस्तियों में हैं, गंदगी के कीड़े की तरह गंदगी में फिर रहे हैं 56 मुल्कों के साथ, और एक मुल्क उसमें एटमी ताकत है, इज्जत कहां गई? टेक्नोलॉजी है, इज्जत कहां गई? अखलाक बिगड़ गए, झूठ फैल गया, मां बाप की नाफरमानी। तो मुहम्मदी होने का एक हिस्सा इबादत है। अब सबसे कहता हूं नमाज ना छोड़ना, और अब रमजान आ रहा है रोजे ना छोड़ना। ये अल्लाह की बख्शिश का महीना है, अल्लाह से माफी मांगने का महीना है। लेकिन उसके बाद मेरे नबी के अखलाक कि मैं चलता फिरता मुहम्मदी नजर आऊं, मैं चलता फिरता मुहम्मदी नजर आऊं, मेरा बोल चाल ढाल रफ्तार गुफ्तार वो मुहम्मदी नजर आए, सीखना पड़ेगा। अल्लाह का कानून है कि सच्चाई के साथ इज्जत मिलती है, दयानतदारी के साथ इज्जत मिलती है, इंसाफ के साथ इज्जत मिलती है। जिस देश का वकील बेगुनाह को 302 में फांसी पे चढ़वा दे, और जिस देश का जज पैसे लेकर बेगुनाह को फांसी की सजा दे दे, और जिस देश का मुद्दई जानबूझ के बेगुनाह की FIR में नाम देकर उसे मैं जेलों में जाता हूं, कितने बेगुनाह फांसी चढ़ गए, जिसने FIR कटवाई वो पकड़ा गया, जिस वकील ने वकालत की बर्बाद हो गया, जिस जज ने पैसे लेके फैसला दिया बर्बाद हो गया। मेरे देश में तो इंसाफ पे बिक जाता है, तो मैं सियासतदानों को क्या रहूं? मेरे देश का डॉक्टर डॉक्टर नहीं है, ताजर है, वो ग्राहक को वो मरीज को देख के एज ए ग्राहक आ गया, कस्टमर आ गया। डॉक्टर खत्म हो गए, जब मेरे वालदैन मुझे डॉक्टर बनाना चाहते थे 60s में, तो डॉक्टर का एक इमेज था इससे भी बुलंद कि वो मसीहा होता था, लालच ये नहीं कि उनमें वो कमाई नहीं करते थे, फीस नहीं लेते थे, अरे वो वैशी नहीं थे, वो जानवर नहीं थे, इंसान थे। आज सफेद कोट में काले दिल वाला फिर रहा है, जिसने मरीज को लूटना है, मर जाए उसकी बला से, मरीज को लूटना है। चलो डॉक्टर नाराज हो जाएंगे, वकील नाराज हो जाएंगे, मेरे देश का मस्जिद का मेंबर भी बर्बाद है, ऐसे खतीब बैठे हैं जो उम्मत को तबाह बर्बाद कर रहे हैं, उन्हें उम्मत पने से निकाल कर उन्हें फिरकों में बांट रहे हैं, उनमें नफरत की आग भड़का रहे हैं, उनको एक दूसरे के दस्तों गरेबां कर रहे हैं, उनको मारने मरने तक पहुंचा रहे हैं। दीन पेश करने की बजाय आग, उनके मुंह से दीन नहीं निकलता, उनके मुंह से आग निकलती है। चलो मैं अपनी बुराई करता हूं ताकि डॉक्टर नाराज ना हो जाए, वकील नाराज ना हो जाए। है मेरे नबी से पूछा गया, या रसूल अल्लाह क़यामत कब आएगी? दुनिया का सबसे बड़ा सवाल है, ये बच्चे नौजवान बच्चियां सुन लो मेरी बात, दुनिया का सबसे बड़ा सवाल क़यामत है कि हर शय इज़ समा उन फतरत व इदल कवाकिब तसरत व इदल बिहार फुज्जरत व इदल कुबूर बुसरत اذا السماء انشقت واذنت لربها وحقت واذا الارض مدت والقت ما فيها وتخلت واذنت لربها وحقت। मेरे रब की कसम कुरान हिला के रख देता है अगर इसके तर्जमे का पता हो। اذا الشمس كورت واذا النجوم انكدرت واذا الجبال سجرت واذا العشار عطلت واذا الوحوش حشرت واذا البحار سجرت واذا النفوس زوجت واذا الموءودة سئلت باي ذنب قتلت واذا الصحف نشرت واذا السماء كشطت واذا الجحيم سعرت واذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت। قیامت اس کائنات کا سب سے بڑا سوال ہے کہ اللہ زیر و زبر کر دے گا پوری کائنات کیسے آئے گی؟ سنو اپنے نبی کی زبانیں، یا رسول اللہ متى تقوم الساعة، قیامت کب آئے گی؟ تو میرے نبی نے ارشاد فرمایا اللہ کو پتا ہے۔ پوچھنے والے نے کہا یا رسول اللہ کوئی نشانی؟ بیٹیاں سن لیں غور سے، بیٹے بھی، یا رسول اللہ کوئی نشانی؟ تو میرے نبی نے کہا انت لید الامت ربتہا، بہت سی ماؤں کا دل دکھے گا۔ میرے نبی نے کہا جب بیٹیاں بھی ماؤں کو ذلیل کریں گی تو کیا مت آ جائے؟ بیٹے نہیں کہا، تو بیٹے تو کرتے ہی رہتے، لیکن جب بیٹیاں بھی بدتمیز ہو جائیں گی اور ماں کے سینے میں تیر ماریں گی تانے کے تنز کے،
मेरे रब कहते हैं जब दुनिया से इस्लाम मिट जाएगा और क़यामत आएगी, और जब जब जिना शराब फैल जाएगा क़यामत आएगी। मैं वाह या रसूल अल्लाह, करोड़ों दरूद व सलाम आप पर। आप कह रहे हैं, सुन रही हो बच्चियों सारी, तुम्हारी माएँ भी बैठी नज़र आ रही, जब बच्चियाँ माओं को जलील करेंगी तो क़यामत आ जाएगी, कि जब बद अखलाकी आएगी तो क़यामत आएगी, जब बद अखलाकी आएगी तो बिगाड़ आएगा। रेड़ी वाला जो गंदे से बेच रहा है, वो समझता है मैं सिर्फ अपने पैसे बना रहा हूं, अरे पूरे मुल्क को आग लगे, आप सिर्फ सियासतदानों के पीछे पड़े हुए। अरे मेरे भाइयों, मैं एक दफा सुबह नमाज के बाद वॉक के लिए निकला, वापस आ रहा था, मुझे एक बड़े मियां नजर आए रेड़ी पर खड़े हुए, सफेद दाढ़ी सफेद पगड़ी। रेड़ी वाले आमतौर पर ऐसे नहीं होते ना, तो मेरे दूर से वो नजरों में जच गए। जब मैं उनके करीब से गुजरा तो मैंने उनको यूं देखा, वैसे ही मुझे अच्छे लग रहे थे, सफेद लंबी दाढ़ी सफेद पगड़ी, तो मैंने देखा वो यूं खड़े थे ऐसे, यहां एक हाथ रखा हुआ था और एक हाथ उन्होंने वो पेटी पे रखा था ऐसे, और रोए जा रहे, ऐसे आंसू गिर रहे थे जैसे बरसात की बरखा होती है ऐसे। मैं जरा परेशान हो गया कि ये बाबा जी सफेद नूरानी क्यों रो रहे हैं। मैं खड़ा हो गया, मैंने कहा बाबा जी खैरियत है, आप क्यों रो रहे हैं? उसने मेरे सामने सेबों की रेड़ी ऐसे पलट दी, सारे सेब रेड़ी पर बिखर गए, ऊपर की लेयर सेब ठीक थे, नीचे सारे अध गले थे। क्वेटा से सेब आया, ये पेटी लगाने वाला एक अदना मजदूर, और उस बाग का खरीदने वाला एक मीडियोकर, और उसका बेचने वाला भी एक मुतवस्सित, कोई वजीर आजम नहीं कर रहा, वजीर आला नहीं कर रहा, कोई 22 ग्रेड का सेक्रेटरी नहीं कर रहा है, लेकिन उसने किसको जाके हिट किया कि एक नेक शरीफ गरीब आदमी का सीना चीर लिया, और उसके आंसू यूं करके कहने। मैंने ये किस्सा हजारों दफा सुना है, और हर दफा मेरे सामने उसका चेहरा आता है, मेरे आंसू आ जाते। वो कहने लगा, बेटा मैं बहुत गरीब आदमी, उसकी बहुत ने ऐसे मुझे चीर लिया, बेटा मैं बहुत गरीब आदमी, मैं एक पेटी सेब लाता वो असर तक बिक जाते हैं, शाम को मैं ताजा आटा लेकर अपने बच्चों के लिए घर जाता, आज किसी ने मेरे बच्चों की रोटी मुझसे छीन ली। जिस कौम की पस्ती यहां तक पहुंची हो, मैं किस किस शोबे का गिला करूं? मेरी तो मस्जिद का सब एक जैसे नहीं होते, कोई बुरा नमाज, पांचों उंगलियां बराबर ने, बड़े आला वकील बैठे हैं, बड़े आला जज बैठे हैं, बड़े आला डॉक्टर बैठे हैं, बड़े आला उलमा बैठे हैं, बड़े आला मजदूर बैठे हैं, लेकिन अंधेरी रात टिमटिमाते चराग अंधेरों को दूर नहीं कर सकते। चराग की लौ से कमरे का अंधेरा दूर नहीं होता है। मैं सीना कलेजे जलवा के बैठी हैं, बाप अपनी औलाद से इज्जतें गंवा के बैठे हैं, बाजार के ताजर झूठ को तिजारत बना के बैठे हैं, धोखे को फ्रॉड को मिला, जो सारे पाकिस्तान की सड़कें किसने बर्बाद की? इंजीनियरों ने बर्बाद की, चंद टकों पे हजारों लाखों इंसानों की मौत के जिम्मेदार बन गए। ये कैसे अल्लाह को मुंह दिखाएं, किस तरह कब्र में जाएंगे? इनका जमीर इन्हें सोने नहीं देता। हलाल का खाने वाला भूखा भी सोए तो नींद आती है, और हराम का खाने वाला गोलियां ना खाए तो सो नहीं सकता है। तुम मेरी औलाद बैठे हो, मैं जज्बाती हो गया हूं। मुझे दुख है कि मेरे दीन का मेंबर भी दीन नहीं पेश कर, बहुत कम आग आग आग। तो हमारे जवाल की वजह समझो बच्चों, हमारे जवाल की वजह यही नहीं है कि दरियाए रावी खुश्क हो गया,
दरियाए सतलु चना खुश्क हो गया। हमारे सवाल की वजह ये नहीं है कि हमारे हुक्मरान करप्ट हो गए। अल्लाह ऐसा नहीं है कि हुक्मरानों की वजह से सबको तबाह कर दे। हमारी पूरी नस्ल की अक्सरियत अखलाकी पस्ती में जा गिरी है। अपने नबी वाले अखलाक अपनाओ, सच बोलो, कभी झूठ ना बोलना, किसी को धोखा ना देना, किसी पे ज्यादती ना करना। फिर देखना अल्लाह आपको, अगर मेरी कौम का 33 नंबर होता है ना पास नंबर, 33 नंबर, 33% तबका भी यहां इस पे आ जाए तो अल्लाह मेरे मुल्क की तकदीर बदल देगा। अपनी माओ की ठंडक बनो, माओ वक़ज़ा रब्बुका अल्ला ताअबुदु इल्ला इय्याहु वबिल वालिदैन इहसाना इम्मा यब्लुगन्न इंदकल किबरा अहदुहुमा औ किलाहुमा फला तक़ुल लहुमा उफ वला तन्हरहुमा वक़ुल लहुमा क़ौलन करीमा वाख़फ़िज़ लहुमा जनाहा ज़ुल्लि मिनर रहमा वक़ुल रब्बि इरहमहुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा। अल्लाह अपना हक एक आयत में बताता है, एक जुमले में, वक़दा रब्बुका अल्ला ताअबुदु इल्ला इय्याहु, तेरे रब का फैसला है कि अल्लाह की बंदगी कर, और उसके बाद 10 जुमले माँ बाप के बताता है, 10 जुमले मेरे नबी का। मैं जो एक ही बयान कर रहा हूं सारी दुनिया में, मेरे नबी का फरमान है, काश मेरी माँ जिंदा होती तो मैं अपनी कदर जानू कि जिस नबी को अल्लाह अपना दीदार करा चुका हो, जन्नत दिखा चुका हो। मेरा नबी नमाज पढ़ा रहे थे, नमाज पढ़ाते पढ़ाते आगे चल के दीवार के पास पहुंच गए, फिर थोड़े बाद पीछे आ गए, मस्जिद की छत और उसके अंदर नमाज, सलाम फेरने के बाद सहाबा ने पूछा, या रसूलल्लाह ये क्या किया है? जिसकी नजर 7 आसमान चीर जाए, मेरे नबी ने फरमाया मेरे अल्लाह ने मुझे जन्नत दिखाई, मैं उसको देख के आगे बढ़ गया। इतनी बड़ी हस्ती। अबू हुरैरा ने पूछा अब नबी कब बने थे? जवाब है 40 साल की उम्र, या मुझसे किताबी हिसाब के साथ जवाब ले लो, 40 साल 6 महीने 10 दिन 21 रमजान पीर की रात। लेकिन मेरे नबी ने फरमाया अबू हुरैरा अभी आदम की मिट्टी भी इकट्ठी नहीं हुई थी और मैं नबी बन गया था। कोई जन्नत में जा नहीं सकता नबी भी जब तक मेरे नबी का कदम न पड़े। किसी का हिसाब हो नहीं सकता जब तक मेरे नबी की सिफारिश ना हो। कोई पुल सरात से गुजर नहीं सकता जब तक मेरे नबी की सिफारिश ना हो। जन्नत का दरवाजा खुल नहीं सकता जब तक मेरा नबी फीता ना काट। वो कहता है कभी मेरी माँ होती ना और मैं इशा की नमाज पढ़ा रहा होता और इधर कमरे से आवाज आती मोहम्मद, तो मैं नमाज तोड़ के कहता अम्मा जी मैं हाजिर। अखलाक बता रहा हूं जिससे हम खाली हो चुके हैं, फकीर हो चुके हैं, घर बर्बाद हो गए, देहात शहर रिश्तों में आग लग गई पीछे एक बद अखलाकी, बद अखलाक, और कोई बड़ा सबब नहीं। जबान का बोल मीठा करो, माफ करना सीखो, दरगुजर करना सीखो, मोहब्बत करना सीखो, बहन भाइयों से मोहब्बत करो, भाई भाई के मुकदमे चल रहे हैं सारे पाकिस्तान में, बहनों को विरासत में कोई हिस्सा नहीं, सिर्फ तुझे जहेज दे दिया बस यही तेरा हिस्सा है। मेरे नबी को अल्लाह ने बेटियां दी, बेटे देकर उठा लिए, और मेरे नबी ने फरमाया जिसके घर पहले बेटी हो और वो नाराज ना हो तो आसमान से फरिश्ता उतरता है और मां बेटे पर छांव कर देता है अपने कब्रों के साथ और कहता है जो तुम पे खर्च करेगा अल्लाह उसका साथी हो जाएगा। 10 बेटों की शादी करो कोई जन्नत का वादा नहीं, एक बेटी की शादी कर दो तो मेरा नबी कहता है जन्नत में मेरे साथ ऐसे होगा ऐसे होगा। अखलाक बनाओ बच्चों, अखलाक बनाओ, अपने बाप को इज्जत दो, माँ को इज्जत दो, उस्ताद को इज्जत दो। रातों को उठ के अल्लाह से गुनाहों की माफी मांगो, आंखों का पर्दा झुकाना सीखो। एक है किसी लड़की को नहीं देखना या लड़की किसी लड़के को ना देखे, ये खराबी इतनी बड़ी नहीं है जितना किसी के ऐब देखना खराबी है।
जितना किसी की बुराइयां पकड़ना खराबी है, जितना किसी की बुराइयां देखकर उसको उछालना खराबी है। हमारे मेरे नबी की जिंदगी में ढांपना है, ढांपना है। चोर का हाथ कटा, मेरे नबी रोने लगे, कहा या रसूलुल्लाह आप क्यों रो रहे हैं? कहा मेरे उम्मती का हाथ कटा, मैं रो नहीं। कहा तो आप ना काटते? फरमाया कैसे ना काटता, मेरे अल्लाह की शरीयत है, तुम मेरे पास क्यों लाए थे? वहीं समझा बुझा के तौबा करवा देते। जिस सहाबी को संगसार किया गया तो आपने साबित बिन हज्जाज से फरमाया क्यों भेजा था मेरे पास, काश उसे तुम अपनी चादर में छुपा लेते। एक सहाबी आकर कह रहे हैं मुझसे बदकारी हो गई है, गलत ताल्लुक औरत के साथ, आप मुझे संगसार करें। आपने मुंह यूं फेर लिया कि बेटा उठ जा, तूने नहीं किया। इतना अपने आप, उसने चार दफा कहा मैंने किया है तो फिर आपने हद लगाई। लेकिन ये मिजाज नबूवत है। अपने आप कल को आप घर वाले बनने वाले हो, कुछ बन चुके हैं, ये कुछ शादीशुदा हैं, कुछ बच्चियों की शादी होने वाली है। हर मैं 6 बर आजम फिरा हूँ, रोजाना नौहे भी सुनता हूँ और फरियादें भी सुनता हूँ, और उसके पीछे कोई बड़ी बात नहीं होती, सिर्फ बदजबानी होती है। घरों के घर उजड़ गए जबान की शिद्दत से। एक मीठा बोल, एक मीठा बोल पूरे घर को आबाद कर देता है, और एक कड़वा बोल पूरे घर को बर्बाद कर देता है। तो मां बाप से कहता हूं, ये तो मैंने पहले वालदेन का हक बताया, बच्चों से कहा कि इनके पांव धो करो। अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह जिनके जितने फॉलोअर हैं दुनिया में और किसी के नहीं है, और किसी के नहीं है, उनकी एक आलिम थे अब्दुल रहमान बिन अबी लैला, उनके साथ बहुत मुखालफत थी मसाइल में। अबू हनीफा की वालदा कहती बेटा नौमान जा और अब्दुल रहमान से ये मसला पूछ के आ। वो कहते मां जी मैं उससे बड़ा आलिम हूं, मेरी उससे बनती नहीं है, तो आप मुझसे पूछ लो। नहीं, चादर उठाते या दरवाजे पे दस्तक देते, वो बाहर निकल के हैरान हो जाते, अबू हनीफा तू का मुझे मेरी माँ ने भेजा है कि आपसे ये मसला पूछ के आऊँ। वो आगे कहते तू मुझसे ज़्यादा जानने वाला है तो तू मेरे पास क्यों आया है? क्या मेरी माँ का हुक्म है, मेरी माँ का हुक्म। इमाम ज़ैनुल आबिदीन वालदा के साथ खाना नहीं खाते थे। इमाम जैन अरब में रिवाज था माँ बाप बच्चे इकट्ठे बैठ के खाना खा, अब तो ये बूफे अपनी प्लेट से अपना डोंगा, तो वो कट्ठे खाते थे। तो इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम वो अलग खाते थे। तो एक दफ़ा उनके लोगों ने पूछा कि आप अपनी अम्मा के साथ खाना क्यों नहीं खाते हैं? तो फरमाया मुझे डर लगता है कि मैं कोई ऐसी बोटी उठा लूं जो मेरी माँ मेरी माँ की नज़र में हो और मेरा हाथ पहले चला जाए और वो मैं खा लूँ और मैं अल्लाह का मुजरिम बन जाऊँ, मैं इसलिए माँ के साथ खाना नहीं खाता। मौला अली अलैहिस्सलाम से किसी ने पूछा कि हसन कैसा बेटा है? तो आपने फरमाया मेरा बेटा हसन जब मैं चलता हूँ तो मेरे पीछे चलता है, मेरे आगे नहीं चलता। जब मैं बैठता हूँ तो पहले मैं बैठता हूँ फिर वो बैठता है। जब मैं खाना खाता हूँ तो जब मैं रोटी तोड़ता हूँ तो हाथ हटा लेता है, जब मैं प्लेट में हाथ डालता हूँ तो अपना हाथ हटा लेता है, मेरे लुकमा तोड़ने के बाद लुकमा लेता है, मेरे सालन में लुकमा डुबोने के बाद वो लुकमा लेता है, जब मैं कमर में बैठा हूँ तो छत पे नहीं चढ़ता कि बाप की बेअदबी हो जाएगी। तो मेरे अल्लाह ने कहा हसन हुसैन जन्नत के नौजवानों के सरदार, और उनकी माँ जन्नत की औरतों की सरदार। वालदैन से कहता हूं कि अपनी औलाद को इज्जत दो, अपनी औलाद को इज्जत दो, सख्ती से बचो, मोहब्बत दो। ये मोबाइल नंबर, ये जो बला है ना इसने घर की जिंदगी बर्बाद कर दी। मियां बीवी का ताल्लुक कमजोर, बहन बहनों का ताल्लुक कमजोर, औलाद माँ बाप का ताल्लुक कमजोर। छोटे छोटे बच्चे टैब पे बैठे हुए हैं, माँ अपने ड्रामा देख रही, बच्चा अपना देख रहा, बच्चे अपनी देख रहे, अब्बा आप देख रहा। एक छत के नीचे गुम 6 बर्रे आजम 6 इंच की मशीन की स्क्रीन में, और एक
कमरे में बैठकर एक दूसरे से कोसों दूर हो गए। टेक्नोलॉजी ने दुनिया को यूं कर दिया और रिश्तों को यूं कर दिया। हमारे फैसलाबाद में एक स्कूल टीचर थी, वो पर्चा चेक कर रही थी तो रोने लगी। तो उनके मियां ने पूछा, क्यों रो रही हो? तो उन्होंने पर्चा आगे कर दिया। तो उसमें एक क्वेश्चन था कि तुम क्या बनना चाहते हो, क्या बनना चाहते हो? तो बच्चे ने लिखा, आई वॉन्ट टू बी ए स्मार्टफोन। और आगे लिखा कि मैं ये देखता हूं कि मेरी मां मुझे अहमियत नहीं देती जितनी फोन को अहमियत देती। जब मैं बात करता हूं तो वो फोन देखती रहती है, मेरी सुनती नहीं है, मुझे डांट देती है। तो काश मैं फोन ही होता, कम अज कम मां की तवज्जो तो लेता। तो उनके मियां ने पूछा, तो तुम रो क्यों रही हो? कहा, ये तेरा मेरा बेटा है जिसने ये लिखा है। अपनी औलाद को इज्जत दो, इज्जत दो। नबी पाक सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम, जब हजरत फातिमा घर में एंटर होती थी, वो दरवाजा ये बैठे हुए, तो आप बैठे नहीं, खड़े हो जाते और खड़े नहीं रहते थे, दौड़ के आगे जाते थे और ऐसे हाथ पकड़ लेते थे, हाथ चूमते थे और पकड़े पकड़े लाकर कुर्सी पे या चारपाई पे बिठाते थे, उसके बाद खुद बैठते थे। ये इज्जत आपने अपनी औलाद को दी तो वो इज्जत वापस आई। माँ, ये माएँ बैठी हैं, डांट डपट। इसने अभी, मैं एक दोस्त के घर गया तो उसके बच्चे को मैं ऐसे ना मिल के बोसा दे के निकला, तो उसने अपनी माँ को फ़ोन किया, मेरे बाप ने तो मुझे कभी प्यार नहीं किया, आज मौलाना ने मुझे बोसा दिया। तो मेरे नबी का एक खूबसूरत पैटर्न ऑफ लाइफ है, वो अखलाक सीखो बच्चों, वो अखलाक सीखो। मोहब्बत, उल्फत, दरगुजर, माफ करना, गाली से बचना, नफरत से बचना। नियत करते हो? और जो आपकी तालीम है उसकी भी बात करूंगा कि ऐसे पढ़ने वाले बनो कि तुम्हें अमेरिका ना जाना पड़े, इंग्लैंड ना जाना पड़े, वो यहां आके तुमसे पढ़े। आखिर कभी बगदाद और कर्तुबा पूरी दुनिया की यूनिवर्सिटियां थी, वो वहां लोग पढ़ने आते थे, सारी दुनिया से लोग आते थे। आज जो अमेरिका से पढ़ के आए वो बड़ा बन जाता है, जो यहाँ का पढ़ा चाहे काबिल भी हो तो वो निकम्मा हो जाता है। और वो कौम बड़ी फकीर है जो इल्म में फकीर हो और अखलाक में फकीर हो। और हमारी मुसीबत ये है कि हम दोनों चीज़ों में फकीर हैं, अखलाक के भी फकीर हैं और इल्म के भी फकीर हैं। पहली वही उतरे, इक़्रा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक, खलकल इंसान मिन अलक। पढ़ो, हमारा पहला हुक्म था पढ़ो, इल्म हासिल करो। लेकिन मैं हाथ जोड़ के कहता हूँ, हमारे तालीमी इदारे रटा रहे हैं, पढ़ा नहीं रहे। अकल नहीं बढ़ रही, समझ नहीं पड़ रही। ए लेवल आ गया बस ठीक है, ओ लेवल आ गया बस ठीक है, फर्स्ट महीने के बाद ठीक है, इल्म आया कि नहीं आया? डिग्री लग जावे, फिर नौकरी लग जावे, फिर बीवी लग जावे, बहुत साढ़ा काम बन गया। इल्म को यहां तक पहुंचाओ कि लोग आपसे पूछने आए, लोग आपके पास पढ़ने आए। ये आएगा उस्ताद के अदब से और मेहनत। कोरिया वालों ने कोई अंग्रेजी सीखी? जापान वालों ने अंग्रेजी सीखी? चाइना वालों ने अंग्रेजी सीखी? रशिया वालों ने अंग्रेजी सीखी? छोटे छोटे मुल्क जिन्होंने इल्म पर, इल्म अल्लाह की रोशनी है, जो लेना चाहेगा अल्लाह देगा, काफिर हो या मुस्लिम हो। हमारा एक सवाल नहीं है, हमारा सवाल है कि हम इल्म से भी बेनियाज हो, सिर्फ पास होना मकसद बना लिया, डिग्री लेना मकसद बना लिया, डिग्रियां लिए फिरते हैं, चटखाते फिरते, कोई पूछने वाला भी कोई। अच्छा इंसान बनोगे तो डिग्री नहीं भी मिलेगी तो अल्लाह इज्जत देगा, रिस्क भी देगा, बुलंदियां भी देगा, कामयाबियां भी देगा। माओ की दुआ ले लो, बाप की दुआ ले लो। हमारा एक दोस्त है, वो कहता, जब मैं फंस जाता हूँ तो मेरे माँ बाप रात को लेटे होते हैं, मैं दोनों के पाँव ऐसे पहले दबाता हूँ, फिर दोनों के पाँव पकड़ के चूमता हूँ, फिर दुआ करता हूँ, मेरा काम हो जाता है।
तुम्हारे बाप तरस जाते हैं कि हमारा बच्चा हमारे पास बैठे, तुम्हारी माएँ तरस जाती हैं क्या कि हाल ही पूछ लो अम्मा जी क्या हाल है। मेरे नबी का फरमान है जिसने सुबह सुबह माँ बाप को सिर्फ ऐसे जाके देखा, उनके कमरे में गया और देखा और चला गया, ना सलाम किया ना हाल पूछा, जन्नत में दो दरवाजे उसके लिए खुल जाते। तो जो खिदमत करेगा वो क्या पाएगा? तो दुआओं से इल्म आता है। एक दफा हमारे उस्ताद से फरमाने लगे, बेटा आपको इल्म आएगा खिदमत से, इल्म मिलेगा दुआ से, इल्म मिलेगा दुआ से, और दुआ मिलेगी खिदमत से। खिदमत करो, दुआ निकलेगी ऐसी कि अर्श तक चली जाएगी। ये जो हमारे जी दुआ करो, ये मेरे लिए खसूसी दुआ करो, हाथ उठा दें खसूसी दुआ करें। अरे भाई पेट में दर्द है तुम्हारे, दुआ करूं मैं नहीं। एक मिसाल देता हूं, पहले एक वाक्य, हमारा एक मरासी था तो वो नशे में पड़ा था, तो उसकी रजाई गिर गई सर्दी में, उसकी आंख खुली सर्दी की वजह से, तो रजाई गायब, तो वो बाहर गया कमरे में ढूंढने के बाद बाहर के पड़ोसी का दरवाजा खटखटाया, कहने लगा ओ गुलाम मान किए, ओ मेरी रजाई चोर ले गए तो हाल आल पा, समझो शोर मचा। वो कहने लगा रजाई तेरी गई थे शोर मैं पामा, कि ये मैं शोर पाया था मेरा सुर खराब हो जैसे। तो अब मेरे पेट में दर्द हो, मैं अपनी बीवी से कहूं तो शोर मचा, ये हो सकता है? वीसी साहब के पेट में दर्द हो, ये बेगम से कहें शोर मचा, हो सकता है? जिसके पेट में दर्द है हाय हाय वही करेगा। खुसूसी दुआ बच्चे बच्चियों बहनों वो होती है जो आदमी तड़प के करता है। पठानों में रिवाज है जबर दुआ कवा दुआ कवा दुआ कवा, चाहे तेरी गर्दन पे अंगूठा ना रखना पड़े, दुआ कवा दुआ कवा। वो बेचारा कमबख्त क्या दुआ कराएगा जिस पर खान पिस्तौल लेके खड़ा हो, दुआ कवा। दुआ वो होती है जो अंदर से निकलती है, और उसके लिए अल्फाज भी नहीं चाहिए, अरबी भी नहीं चाहिए, उसके लिए बैठना भी नहीं चाहिए, हाथ उठाना भी नहीं, उसके लिए तड़प है। तड़प दिखा दो अपने अल्लाह को तो मेरे रब के अर्श के दरवाजे खुल जाएंगे। अल्लाह से इल्म भी मांगो, अपनी लाइन की तरक्की भी मांगो, दयानतदारी भी मांगो, सच्चाई में मेरा देश गरीब और फकीर हो गया, लाखों इकट्ठे करूं तो हजारों नमाजी मिलेंगे, लाखों इकट्ठे करूं एक सच्चा नहीं मिलता, लाखों औलादें इकट्ठे करूं एक माँ बाप की ठंडक नहीं, लाखों में कोई एक मिलता है जिसकी जिसके लिए माँ बाप की आंखें ठंडी हैं। तो इसको प्रोफेशनल ठीक है करो, लेकिन इल्म के साथ कि यार मुझे इल्म अता फरमा ऐसा कि बाहर की दुनिया हमारे पास आए। और हमारा जो तर्ज तालीम है वो ऐसा है कि उसमें जाज़बियत नहीं है, तो वो उसमें दिल नहीं लगता है। इल्म बतौर इल्म लिया जाए तो ऐसे भागता आदमी उसके पीछे। मैंने भी स्कूल कॉलेज का दौर, मैं जब कॉलेज पढ़ता था तो मैं यहाँ आया था, आपको पहले बताया था 69 to 71 में एक दफ़ा यहाँ आया था, शायद कोई हमारे दोस्त यहाँ दाखिल हो गए थे। मैं तो पढ़ने का शौक नहीं था और ना ही पास होने का भी शौक था कि अल्लाह ताला ने हमें तो हमारे बाप को ज़मीनें दी, नाम ही पढ़ जाता किए, ये तकब्बुर था। हॉस्टल में अब वो हमारे एक आ गए वो वार्डन, उन्होंने और डंडे मारे पढ़ो पढ़ो पढ़ो। अब हमने जनाब चक्कर चलाने शुरू किए, कभी बीमार हो के पड़ गए और कभी हाजिरी लगवा के निकल गया। तो एक दफ़ा मैं और मेरा रूम मेट दोनों, हम दोनों ना फर्जी बीमार हो गए। वो बड़ा था भोला भाला, मैं थोड़ा चुस्त चालाक था, मैंने कहा तालिब साहब आएंगे चेक करने ज़रूर। तो मैं किचन से थोड़ी राख लाया, उस पर पानी डाला, उस पर थूक डाल के उल्टी की एक शक्ल बनाई कि भाई जब तालिब साहब आएंगे तो देखेंगे उल्टी है तो ये तो बीमार है। वो जो था बेचारा मोहम्मद खान खिंची था,
मेलसी का, वो बहुत सीधा साधा था, तो वो वैसे ही पड़ गया, था भी 6 फुट का। अब हम आपस में गप्पे मार रहे हैं। तो मेरी छठी हिस बोली कि तालिब साहब के आने का टाइम हो गया। तो मैं तो चुप करके ना करवट बदरी रिजाई ऊपर, सर्दियाँ थी, रिजाई ऊपर लेके पड़। तो जब मोहम्मद खान ने देखा मैंने रिजाई ले ली, उसने भी ले ली। अब थोड़ी देर तो बेचारा चुप रहा, अब वो सेहतमंद कोई बीमारी नहीं रिजाई ऊपर लेना, तो वो शुरू हो गया। गल्लां दिल दियां दिल विच रह गईयां, शमा पै गईयां। ये गाना, ये हमारे ज़माने का बड़ा मशहूर गाना था। मैं अपने स्कूल कॉलेज गवर्नमेंट कॉलेज सेंट्रल मॉडल का बेहतरीन टॉप सिंगर था। जब हमारी म्यूजिकल प्रोग्राम होते थे तो हर लड़का एक दफ़ा आता था, मुझे 2 दफ़ा बुलाते थे। अच्छा, अब लोग ऐसे रिजाई गल्लां दिल दियां दिल विच रह गईयां शाम पै गईयां, 2 दफ़ा हो गया। अब तीसरी दफ़ा तालिब साहब एंटर हो गए, उसको नहीं पता। तो गल्लां दिल दियां दिल विच रह, तालिब साहब ने रिजाई उठा ली। जो फिर डंडे पड़े उसको डगा डग डगा डग, मेरी तरफ देखा तो राख पड़ी हुई थी, पानी थूक छूक का ए तो बीमार है। वही उल्लू, वो तू बहाना की था, चल उठ कपड़े पा, वो कपड़े क्या पहनता वहीं से भागा और घर चला। बच्चों, इल्म शौक से आता है, इल्म मेहनत से आता है। तो मेरे दीन सिर्फ ही नहीं कहता कि मसल्ले पे बैठ जा, मेरा दीन कहता है दुनिया में भी टॉप कर, दीन में भी टॉप कर। दुनिया को भी हम खुद तराशते हैं मनाजिल के संगे मील, हम वो नहीं हैं जिनको जमाना बना गया। अपनी ज़िंदगी को खूबसूरत बनाओ, और कल को आपकी शादियां होने वाली हैं, बच्ची बच्चे जवान निकल के शादी होती है। मेरी आखिरी बात सुन लो, कायनात का सबसे खूबसूरत रिश्ता खामिंद और बीवी है, कायनात का सबसे खूबसूरत रिश्ता खामिंद और बीवी है। इसकी अहमियत वालदैन से ज़्यादा है, औलाद से ज़्यादा है, चाचे ताए से ज़्यादा है, दादे दादी नाने नानी से ज़्यादा है, सास बहू से ज़्यादा है। जॉइंट फैमिली सिस्टम की वजह से ये रिश्ता बर्बाद हुआ पड़ा है और तबाह हुआ पड़ा है। आप तो इंजीनियर हो, आप चीज़ें बनाते हो, जिस डाई में चीज़ बनती है वो डाई की कितनी हिफाजत होती है, जिस डाई में मर्सिडीज बनती है उसकी कितनी निगरानी होती होगी, जिस डाई में रोल्स रॉयस बनती है उसकी कितनी निगरानी होती होगी। मिसाल दे रहा हूँ, जिस डाई में बोइंग जहाज बनता है उसकी कितनी निगरानी होती होगी, और इनकी क्या कीमत है, कुछ साल के बाद लोह होती हैं। और कायनात की सबसे कीमती जो क्या उसको कहते हैं, जो प्रोडक्शन है, कायनात की सबसे कीमती प्रोडक्शन इंसान, और कायनात की सबसे कीमती डाई माँ, और उस पर खराश नहीं आती, सुराख हो जाते, उसके दिल के सुराख हो जाते, ताने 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 ताने, बोलियां, कभी सास कभी ससुर कभी खामिंद कभी बहने, और वो बेचारी सह रही है और पेट में बच्चा परवान चढ़ रहा है। ये बच्चा पैदाइशी डिप्रेशन का मरीज होगा कि अंदर से डाई टूट चुकी। मेरे नबी ने फरमाया कि मेरे मदीने के सहाबा बड़े आलीशान लोग हैं, ये जब किसी की बेटी को लेकर आते हैं तो उसको महसूस भी नहीं होने देते कि अपने घर में है या ससुराल के घर में। तो भाइयों, मेरा जो मुआशरा है वो हिंदू मुआशरा है, उसमें औरत की कदर नहीं है, आने वाली की कदर नहीं है, वो घर छोड़ के आई है। बीवी लोग कहते हैं मैं औरतों के हुकूक ज्यादा बयान करता हूं, मैंने कहा हैं ही उनके ज्यादा, बेचारी मार ज्यादा कौन खाती, कोई घटवादी होवेगा जरा छोटा बीवी का खावे, बाकी तो सारे बीवियां ने छोटे मार दें। क्योंकि मेरे पास जो केसेस आते हैं उसमें 95% मर्दों की ससुराल की ज्यादती होती है, 5% कोई औरत बच्ची बेवकूफ होती है जो अपना घर बर्बाद कर देती है बदजबानी की वजह से या बदअखलाकी की वजह से। तो भाइयों, ये बहुत खूबसूरत रिश्ता है, इसके लिए सैकड़ों आयात अल्लाह ताला ने कुरान में उतारी हैं। अच्छे खाविंद बनो, अच्छी बीवी बनो, और एक छोटा सा नुस्खा बताता, सब्र करना सीख।
बोलो नहीं, चुप रहो। कोई भी आह न कर लबों को सी, इश्क है दिल लगी नहीं, सीने पे तीर खाए जा, आगे कदम बढ़ाए जा, यानी जबान हाल से कह दे के हाँ सताए जा। सबर करना सीख लो, जवाब ना दो, अल्लाह की कसम चुप रहना बहुत बड़ा जवाब है। अल्लाह की कसम चुप रहना बहुत बड़ा जवाब है। अल्लाह की कसम चुप रहना बहुत बड़ा। इन बेटियों से खास तौर पर कहता हूँ कि हमारा ससुराली मुआशरा बहुत सख्त है, बहुत सख्त है। जबान बंद करना सीख लो, तुम्हारे सब्र पर तो अल्लाह दरवाजे खोलेगा, बोलने पर मजीद लड़ाइयाँ झगड़े। किस घर में झगड़ा नहीं होता? कायनात का हसीन जोड़ा अली और फातिमा, मेरे नबी गए बेटी के घर, वो परेशान, क्या हुआ बेटा? कहा मेरा अली का झगड़ा हो गया। कहा अली किधर है? कहा बाहर, आप तशरीफ ले गए। ये नहीं कहा कि मैं बेटी वाला हूँ, मैं दामाद के पास कैसे जाऊँ। ढूंढते ढूंढते गए, मस्जिद में पड़े थे, वो उन मिट्टी लग गई थी, तो उनको कहा अबू तुराब, तुराब के बाप उठो। उनको हाथ पकड़ के घर में लाए और ये देखो आकर ना फर्श पे ऐसे लेट गए। कुछ नहीं पूछा अली से क्या हुआ, ना फातिमा से पूछा क्या हुआ। लोग सुलह कराने जाते हैं कहते हैं क्या हुआ, वो ढेर आग लग जाती, वो ज्यादा लड़ाई हो जाती। तो मेरे नबी ने ना फातिमा से पूछा ना अली से पूछा, यूं करके लेट गए। इधर अली को लुटाया, इधर फातिमा को। अली का हाथ पकड़ के यहां रखा, फातिमा का हाथ पकड़ के यहां रखा, और ऊपर अपना हाथ रख के फरमाया बोलो हमारी सुलह हो गई। सबने, दोनों ने कहा हमारी सुलह हो गई। आप बाहर निकले हंसते हुए, साहब ने पूछा या रसूल अल्लाह, बड़े खुश नजर आ रहे हैं। कहा अली और फातिमा की सुलह करा के आ रहा हूं। ये झगड़े तो जाके जन्नत में खत्म होंगे, जहां जिंदगी की इब्तिदा तो है, इंतहा कोई नहीं है, मोहब्बत तो है, नफरत कोई नहीं, जवानी है, बुढ़ापा नहीं, सेहत है, बीमारी नहीं। आपको सबसे छोटा जन्नत ही सुनो, सबसे छोटा एक कमरे वाली जन्नत समय, एक कमरे वाली। ये इसका नाम होगा जुहैना, कबीला भी जुहैना। मेरे नबी ने फरमाया सबसे आखिर में जहन्नम से निकलेगा, और कुट खांदा खांदा अल्लाह माफ करके जब जन्नत के दरवाजा इसके लिए खुलेगा, तो आगे एक नौकर हो, उसको देखकर यूं हो जाएगा, कहेगा सरकार क्या हुआ? कहा तुम फरिश्ते हो? कहेगा मैं फरिश्ता नहीं, मैं आपका नौकर हूं। पूछो तो आगे चलेगा तो ऐसे लाइट पड़ेगी जैसे ये लाइट पड़ रही, तो वो फिर सजदे में चला जाएगा। कहेगा आका किसको सजदा है? कहा अल्लाह को। किधर? का ये जो नूर है अल्लाह का है। कह नहीं, ये आपके घर की लाइट है। आगे चलेगा 80,000 नौकर उसका, उसको गॉड ऑफ ऑनर पेश करेंगे, 80,000 नौकर गॉड ऑफ ऑनर, और कहेंगे आका आप कहाँ रह गए थे, हम तो इंतजार कर कर थक गए। कहेगा शुक्र करो मैं आई गया जी, बड़े लितर पे जे मैनू। और उसके लिए कारपेटिंग होगी, 40 साल उस पर चल सकेगा। आगे ऐसे तख्त पर सोने चांदी सुर्ख याकूत का तख्त होगा। हाइट कितनी हो जाएगी? 130 फुट, 130 फुट हर मर्द औरत की हाइट होगी, जिस पर अल्लाह ने अबाबा आदम और अम्मा हव्वा को पैदा किया। एक दिन नौजवान कहने लगा एडे बड़े कद न लेके अस की करना है। मैंने कहा तेरा तो कद है 5 फुट 8 इंच, और जब तू जन्नत में जाएगा तो हूर का कद है 130 फुट। तुझे कहाँ में डालेगी? जेब में डालेगी, और तो कुछ देखा नहीं है। देखो बेटो बेटियों, हमारा कल्चर बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड नहीं है, हमारा कल्चर शादी है, निकाह है, और माँ बाप की रजामंदी के साथ है। और माँ बाप से कहता हूँ अल्लाह के वास्ते औलाद की चाहत का ख्याल करो, जिन्होंने जिंदगी गुजारनी है, कबूल किया माँ तो नहीं कहती बेटी कहती, कबूल किया बाप तो नहीं कहता बेटा कहता है, तो जिसने कबूल करना उसकी चाहत तो नहीं बस ऐसे ही करनी, नहीं तो जा ऐसे ही करें, नहीं तो जा अपने बरादरी में करनी, बाहर नहीं करनी। ये बुत तोड़ दो अल्लाह के वास्ते, अपने बच्चे बच्ची की पसंद का ख्याल करो,
और बच्चों से कहता हूँ इतने बागी ना हो जाओ कि कोर्ट में पहुँच जाओ कि हम सिविल कोर्ट मैरिज कर लेंगे। अगर माँ बाप नहीं मानते हम कोर्ट मैरिज करेंगे। माँ बाप की दुआ ना मिली तो कामयाबी नहीं मिलती है। माँ बाप से कहता हूँ ये इतनी शिद्दत ना दिखाओ कि तुम्हारी औलाद पिस के रह जाए। जो जिसने कहना है मैंने कबूल किया उसे कबूल ही नहीं तो कैसे जिंदगी निभेगी। कबूल किया वाजिब लफ्ज है, वाजिब वाजिब। कुंवारी लड़की साइन कर दे तो ये कबूल किया है, और बेवा या मुतलका की शादी हो रही हो तो साइन काफी नहीं, उसे जबान से कहना होगा कबूल किया। मर्द को कहना होगा कबूल किया। एक तो जो कबूल कर रहा है उसको तो देखो कि क्या उसको पसंद भी है कि नहीं। हमारे करीब के एक जिम्मेदार क्या गांव का बच्चा चला गया बसों पे नौकरी करने, बस साफ करना, ड्राइवर को चाय पिलाना, ऐसा ऐसा ड्राइवरी, इनको कंडक्टर कहते हैं या हमारी पंजाबी में कैलेंडर कहते हैं। वो जहाँ कहीं बस फंस जाए तो कहते हैं आण दो, पीछे आण दो, आगे जान दो, कट लो। अब उसकी शादी होने लगी, उसको 15 साल गुजर गए आण दो जान दो। तो उसके मौलवी साहब ने आख्या हाँ भाई जैनब बिन, मैं से फर्जी नाम ले रहा हूँ, जैनब बिन तो गुलाम मोहम्मद नू 5000 तेरे निकाह जिता तू कबूल किया? आंदा जी आण दो। उसका भाई पास बैठा था, उसने उसको को नहीं मारी, आंदा जी जान दो। तो मेरी बहनों माएँ भी बैठी हैं, बाप भी बैठे हैं, इस रिश्ते में बड़ी नज़ाकतें होती हैं। वालदैन अपने बच्चों की पसंद का ख्याल कर, और असल ज़िंदगी आगे आ रही है जहाँ हमेशा रहेंगे। अल्लाह पाक ने शादी रखी जिना से रोका, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड कल्चर उस कौम की तबाही का रास्ता है। पसंद माँ बाप को पेश करना यह नाफरमानी नहीं है, अपनी पसंद का इजहार करना ये बेहयाई नहीं है। अपने माँ बाप से कह रही, किसी और से नहीं कह रही कि आप यहाँ मेरी शादी कर दें। बच्चा बाप से कह रहा आप मेरी यहाँ शादी कर दें। अल्लाह के वास्ते माँ बाप से कहता हूँ झुक जाया करो उस वक्त अपनी औलाद के लिए कि जिन्होंने जिंदगी गुजर। मेरे नबी ने कहा मैंने जहाँ शादी की, मैंने जहाँ बेटी की शादी की, पहले जिब्रील ने आकर अल्लाह का हुक्म सुनाया फिर मैंने कदम उठाया। तो क्या ख्याल है जब वही आ जाए तो उसके बाद कोई गुंजाइश है? जब मौला अली पैगाम लेकर आए शादी का तो आपने कहा इंशाअल्लाह, हालांकि जिब्रील आया बैठा था कि या रसूलल्लाह यहीं होगा निकाह, लेकिन आपने हाँ नहीं किया, हमने कहा इंशाअल्लाह और घर गए और अपनी बेटी को बुलाकर कहा बेटी फातिमा अली का रिश्ता आया हाँ कर दूँ। जब उन्होंने अर्ज की जी हाँ, फिर आपने बुलाकर कहा अली जाओ लोगों को जमा करो और आपने उनका निकाह पढ़ाया। तो ये बहुत खूबसूरत ज़िंदगी है। तो वो 80,000 नौकरों के साथ आगे चलेगा तो आगे उससे तख्त पर बिठाएंगे तो बेचारा दो जगह जो भूखा आया कहेंगे हमारे आका को खाने तो खिलाओ। अब 80,000 नौकर, एक हाथ में डिश एक हाथ में ग्लास, 80,000 डिश और 80,000 ग्लास शरबत पानी पता नहीं क्या क्या, ये तुम्हारे ये कोके मोके ना पिया करो तुम्हारे गुर्दे बर्बाद हो जाएंगे। पीना है तो शहद का शरबत पियो, मीठा दूध पियो, ये निरी बर्बादी है। और फिर एक रोटी तुन के खाते हैं उत्तू दो टिन पैक अंदर सड़ देना तो अनुसेहत की थुल बनी। नेचुरल लाइफ पे आओ, नेचुरल कितने लोग हैं पेट सज्जे पासे आप खबे पास। और अगर ये काम बेगमात में हो तो बहुत ही बुरा है। 80,000 डिशेस खा जाएगा और 80,000 ग्लास पी जाएगा, ना खाने में लज्जत में कमी ना पीने की कमी, इतनी जगह होगी कि पानी भी अंदर खाना भी अंदर। अभी रमजान आएगा ना गर्मी तो पियोगे तो खाया नहीं जाएगा। एक नसीहत करता हूँ थोड़ी सी इफ्तारी करो, कोल्ड ड्रिंक से इफ्तारी ना करो, शरबत से इफ्तारी ना करो, सादा पानी खजूर ले लो फिर तुम तरावी पढ़ सकोगे इंशाल्लाह।
खाया तुमने वैश्यों की तरह, पकौड़ा भी अंदर, समोसा भी अंदर, रूह अफ़ज़ा भी अंदर, मच्छी भी अंदर, कुक्कड़ भी अंदर, रुपए उन्होंने कर दिए। मेरी जिंदगी गुजर गई, मैं आप हैरान होंगे, मैं रोजा जून जुलाई अगस्त, अब तो मई आ गई, मैं चाय के साथ रोजा इफ्तार करता हूँ। शदीद गर्मी जून चाय या कहवा या सादा पानी, सादा बिल्कुल रूम टेम्परेचर और खजूर, तो मैं दस दस सिपारे खड़े होकर सुनता रहा हूँ तरावी में। लेकिन अब तो वो हिम्मत नहीं रही, लेकिन दस दस सिपारे आराम से खड़ो, पता ही कोई नहीं, और त्रै रोटियां खा के दो रकात नहीं पढ़ सकते। अपने ऊपर रहम करो, तरावी के हर सजदे पर 1500 नेकी लिखी जाती है, 1500 नेकी। और एक महल मिलता है जिसके 60,000 सोने चांदी के दरवाजे होते हैं, और रात की तरावी और दिन के रोजे के बाद 29वीं की रात अल्लाह कहता है जाओ माफ किया। शब कदर 5 रातें हैं, 21, 23, 25, 27, 29, 5। आप लोग तो जवान हो, 5 रातें जाग लो, लैलतुल कदर मिल गई। एक लैलतुल कदर मिल गई तो 83 साल की इबादत से ज्यादा का अजर है। कौन है 83 साल मुसल्ले पे बैठा रहे, नामुमकिन है। और एक रात जाग लो, 83 साल से ज्यादा का अजर है। जरूरी नहीं कि हर सेकंड में बस तुम उसमें तस्बीह तिलावत करो, तुम जाग रहे हो, कभी दुआ मांग रहे हो, कभी तस्बीह पढ़ रहे हो, कभी कुरान पढ़ रहे हो, कभी कोई चाय पी रहे हो, वो इबादत में ही शामिल हो जाएगा। लेकिन रात के आखिर में होगा जाओ सबको माफ किया। और चार बदनसीबी कहूं जिनकी बख्शिश नहीं होगी, शराब पीने वाला शब कदर में भी नहीं बख्शा जाएगा, माँ बाप का नाफरमान शब कदर में भी नहीं बख्शा जाएगा, लड़ने झगड़ने वाला रिश्तेदारों से शब कदर में भी नहीं बख्शा जाएगा, और दिल में बुग़्ज़ नफरत पालने वाला शब कदर में भी बख्शा नहीं जाएगा। यहाँ उठने से पहले अल्लाह ना करे कोई शराब पीता हो, अल्लाह ना करे कोई माँ बाप का नाफरमान हो, अल्लाह ना करे कोई लड़ाई झगड़े करने वाला, अल्लाह ना करे कोई कीने वाला हो, लेकिन बशर हैं, कोई है तो बच्चों तौबा कर उठना, इंशाअल्लाह शब कदर में सारे गुनाह माफ़ हो जाएंगे और ऐसे निकलोगे जैसे माँ के पेट से बच्चा। तो खाने के बाद कहेंगे हमारे आका अब आप, आपकी बेगम से मुलाकात है, आप मिलने, नौकर चले जाएंगे, दरवाज़ा खोले, दरवाज़ा नहीं, ऐसे पर्दा हटेगा, अल्लाह क्यों पाक दामन रहने को कह रहा है, पर्दा हटेगा तो सामने जन्नत की हूर बैठी होगी 130 फुट वाली, उसके सर के बाल ही नहीं कहीं थे आके मुक जाते हैं, यहाँ से चलते हैं और पाँव की एड़ी तक आते हैं, 130 फुट बाल होते हैं, उसमें मोती होते हैं जड़े, वो यूं करते हैं तो पूरी जन्नत में रोशनियां फैल जाती हैं। तो उसको जब देखेगा ना तो बस उठे अंग ही बह जाएगा। ये मैं मजाक नहीं कर रहा हूं, उसकी यूं आंखें फट जाएंगी, यूं नहीं कर सकेगा, इधर नहीं देखेगा, इधर नहीं देखेगा। जिसने दोजक के काले काले फरिश्ते देखे वो जन्नत की हूर देख के पागल नहीं होगा तो क्या होगा। अच्छा कितनी देर बैठा रहेगा, 40 साल 40 साल, वहां तो यूं गुजर जाएंगे, लेकिन दुनिया में होता तो 40 साल। आखिर वो कहेगी मेरे आका आप मेरे पास नहीं आएंगे, फिर वो झुरझुरी लेकर कहेगा बीबी तू कौन है, वो कहेगी मैं तेरी बीवी हूं, कहा ये मर गया मैं पहले क्यों नहीं आया। अल्लाह ने जन्नत रखी, ये औरतें शायद परेशान हो जाएं हूर का जिक्र सुन के। तो आपके लिए खुशखबरी है, खुशखबरी है, आप भी खुश हो जाओ। एक मुझे हदीस याद आई बड़े जमाने के बाद, जन्नत में ना हूरें और ये ईमान वाली मस्तूरात कट्ठी होंगी तो आपस में इनका मुकाबला होगा, जब तुसी मुकाबले ना इत्थे छड़न ना उत्थे छड़न। जन्नत की हूरें कहेंगी हम जिंदा रहीं मौत नहीं आई, जवान रहीं बुढ़ापा नहीं आया, साथ रहीं साथ नहीं छोड़ा, राजी रहीं मौत नहीं आई,
अब ये चारों बातें दुनिया की औरत में तो हैं, अब ये क्या जवाब देंगे? ये अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अलैहा सलाम का फरमान है कि ये ईमान वाली औरतें कहेंगी, हमने नमाज पढ़ी तुमने कोई नहीं पढ़ी, हमने रोज़े रखे तुमने कोई नहीं रखे, हमने वजू किए तुमने कोई नहीं किए, हमने सदक़े किए तुमने कोई नहीं किए। तो अम्मा आयशा फरमाती हैं कि ईमान वाली औरतें जन्नत की औरतों पर गालिब हो जाएंगी। कितनी हुस्न, ये मेकअप होता है ना थोड़ी देर के बाद, वो रात कुछ और होती है, दुल्हन सुबह कुछ और बैठे। इनको अल्लाह मेकअप क्या करेगा? ये सुनो, तुम्हें भी इनको भी अल्लाह अपने नूर की तजल्ली इनके चेहरों पर डालेगा। ये जन्नत की हूरों से 70,000 गुना ज्यादा खूबसूरत हो जाए। मारो ताड़ियां। तो बच्चों, रमजान आ रहा है, इसकी खूब कदर करो। और जन्नत के, हम हैं जन्नत के निकाले हुए, हमारा घर दुनिया नहीं जन्नत। दुनिया बनाने के लिए जन्नत खराब ना करो, दुनिया बनाने के लिए जन्नत खराब ना करो। और आखिर में दो बातें करता हूँ, एक जबान काबू करो, एक दिल को साफ करो, माफ़ करो, मोहब्बत फैलाओ बच्चों को आपस में, सिर्फ मोहब्बत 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 मोहब्बत। तो अल्लाह की कसम, ये वो जादू है जो सर चढ़ के बोलता है। ये कैसी, एक आखिरी हदीस सुना के दुआ कर। मेरे नबी साहब ने फरमाया, बोलो इस्लाम का सबसे बड़ा अमल क्या है? सहाबा ने कहा नमाज। हमने कहा यूं का नहीं। जिहाद, आपने कहा नहीं। रोजा, आपने कहा नहीं। हज, आपने कहा नहीं। अच्छा जी, तो फिर क्या है? आखिरी हदीस सुना रहा हूं, आपने कहा इस्लाम का सबसे मजबूत अमल मोहब्बत करना है। बस। और मोहब्बत कैसे बर्बाद होती है? जबान की शिद्दत से, जबान की सख्ती से। हमारे फैमिली में एक खातून है, बहुत इबादत गुजार, उनके बच्चे खिंचे खिंचे रहते। मैंने एक बच्चे से पूछा, बेटा आपकी माँ तो हमारे ख़ानदान में एक मिसाली औरत है, तो आप अपनी माँ से खिंचे खिंचे क्यों रहते हो? वो कहने लगी, जी वो ताने बहुत देती हैं, इसलिए फिर हम करीब नहीं आते। तो हम माओ से कहता हूँ, बच्चों का ताना सह लिया करो, खुद ताना ना दिया करो। और मेरे अजीज़ों, आप छोटी बड़ी उम्र के अक्सर नौजवान बैठे हो, उठने से पहले अगर अल्लाह आपको हिम्मत दे, छुट्टियाँ हो, तो तबलीग में वक्त दो। ये इन सारी सिफात को सीखने की खूबसूरत कोशिश और मेहनत है। लेकिन एक बात सारे मेरी मान लो, मस्तूरात मर्द, आपके वीसी से लेकर चपरासी तक, कि हम यहाँ तौबा कर लें, रमज़ान आ रहा है, ताकि हमारे रोज़े को भूलो। नीयत करते हो सारे, तो कहो या अल्लाह मेरी तौबा, फिर कहो या अल्लाह मेरी तौबा, फिर कहो या अल्लाह मेरी तौबा। अच्छा, आप घबराना नहीं, अगर ये तौबा टूट जाए फिर कर लेना, अल्लाह फिर माफ़ कर देगा। जितनी दफ़ा टूट जाए उतनी दफ़ा मांगना, उतनी दफ़ा माफ़ी होगी। ये प्लेट टूट जाए ना, इसको जोड़ा जा सकता है एल्फी के साथ, लेकिन निशान नज़र आएगा। और अल्लाह तौबा ऐसे जोड़ता है कि निशान ही नहीं छोड़ता। लिहाजा कभी अल्लाह की रहमत से मायूस ना होना। और अगर कोई आपस में लड़े हुए हो, सुलह कर लेना। चूँकि मैंने हॉस्टल लाइफ भी गुजारी है, बड़े अच्छे इदारों में पढ़ा है, ठाठैया बहुत होता है, अब पता नहीं क्या हाल है। तो अगर आपस में कोई ठक ठकैया है, तो एक दूसरे को माफ़ कर दो। दुरुस्त पढ़ो, अल्लाहुम्म लकल हम्दु कमा अंत अहलुहु, फसल्ली अला मुहम्मदिन कमा अंत अहलुहु, वफ़अल बिना मा अंत अहलुहु, इन्नका अहलुत तक्वा व अहलुल मग़फ़िरा। या अल्लाह, ये हमारी नस्ल, हमारी औलाद, हमारे बच्चे बच्चियाँ तेरी बारगाह में इतनी मोहब्बत से आए हैं कि या अल्लाह तो इनसे खुश हो जा। बाहर भी बहुत बड़ा मजमा है, अंदर भी एक सीट खाली नहीं, ये इनकी मोहब्बत है मेरे मालिक। इन बच्चियों से राज़ी हो जा, इन बच्चों से राज़ी हो जा, ये आने वाली मस्तूरात से, बड़े छोटों से राज़ी हो जा, इनका मुस्तबक रोशन कर दे। जब इनकी शादियों का वक्त आए तो नए खूबसूरत रिश्ते नसीब फरमा। बीवी ऐसी मिले जो खामिद को इज़्ज़त दे, खामिद ऐसा मिले जो बीवी को इज़्ज़त दे।
औलाद ऐसे मिले जो आँखों की ठंडक हो। हमारे तालीमी इदारों को या अल्लाह अखलाक साज, किरदार साज इदारे बना दे। ये खुश्क तालीम तक महदूद हैं, या अल्लाह इन्हें किरदार साज बना दे, इन्हें किरदार साज बना दे, इन्हें अच्छे इंसान प्रोड्यूस करने वाला बना दे। इन बच्चों के सीनों में जो ये पढ़ रहे हैं उसका इल्हाम फरमा, उसका इल्हाम फरमा, इनको आली मनासिब नसीब फरमा, मुल्क व कौम की खिदमत करने वाला बना। चारों सूबों में बदमनी है, गरीब लोग परेशान हैं, मेरे मौला ऊपर से ही हालात आते हैं, हुक्मरानों के बस की बात नहीं है। अपने हबीब के आंसुओं के सदके मेरे देश की हालत को बेहतर कर दे, मेरे देश को खुशहाल कर दे। गरीब तो रोटी से भी महरूम हो गया है, चूल्हा बंद हो गया है, या अल्लाह को अपनी गैबी रिज़्क़ के दरवाजे खोल, और या अल्लाह अपने हबीब की उम्मत को आसानियाँ नसीब फरमा, मोहब्बत नसीब फरमा, चारों सूबों में मोहब्बत नसीब फरमा। ये बच्चे जहाँ जहाँ जाएँ वहाँ कौम की खिदमत करें, मुल्क का सरमाया बने, माँ बाप की ठंडक बने, बीवी के लिए छाँव बने। और या अल्लाह जब हम सब के दुनिया से जाने का वक्त आए तो ईमान के साथ तेरी बारगाह में हाजिरी हो। और या अल्लाह जो ईमान पे चले गए उनके दर्जे बुलंद फरमा। और या अल्लाह रमज़ान आ रहा है, इसकी बरकत नसीब फरमा, इसकी रहमत नसीब फरमा, इसमें हमें रोज़े की तौफीक दे, तरावी की तौफीक दे, एक दूसरे को माफ़ करने की तौफीक दे। या अल्लाह वीसी साहब को अपने ख़जानों से जज़ाए खैर अता फरमा, जिन्होंने यूनिवर्सिटी में इस दीनी मजलिस का एहतमाम किया। या अल्लाह जिन बच्चों ने इसके लिए कोशिश की उनको भी जज़ाए खैर अता फरमा। ये स्पीकर वाले, कैमरे वाले, चौकीदार, जो भी या अल्लाह जिस हाल में हैं, सबको अपने ख़जानों से बेहतर जज़ाए खैर नसीब फरमा। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना फिल आखिरत हसनतन वक़िना अज़ाबन नार। वसल्लल्लाहु तआला नबील करीम। या अल्लाह जो हम में बीमार हैं सेहत शिफा नसीब फरमा। अस्सलामु अलैकुम।